इसमें हम देखना चाहते हैं हमारी 10 गाड़ियां है, 10 गाड़ियों में कौन गाड़ियां आगे निखरती है। मौत का कुआं है, पूरी वीडियो में बने रहिए। चारों तरफ से यार राहुल तो हम वीडियो बनाए पक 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 लाग रही है। लार पड़ जाता है।
और दूर से सब गाड़ी दिखाई। ये ऊपर से आ गई। और दूर से जा। बहुत ना मैंने देखने अभी हमारी गाड़ियाँ नहीं चल रही, इसका ट्रक बनाना पड़ेगा तब सही से मीटिंग होगी और सही से कीचड़ लाएंगे। अभी तो बारू लाए इससे बना